क्या आप जानते हैं कि दुनिया में सबसे ज्यादा बारिश कहाँ होती है? मेघालय का मासिनराम वो शहर है जहाँ दुनिया में सबसे ज्यादा बारिश होती है। यहाँ साल के शायद ही कुछ दिन ऐसे होते हों जब बरसात नहीं होती। यही वजह है कि इसे धरती की सबसे नम जगह भी कहा जाता है। भारत में होने वाली औसत बारिश की तुलना में मेघालय की इस बस्ती में 10 गुना से भी ज्यादा पानी गिरता है। शिलोंग से करीब 60 किलोमीटर दूर बसे मासिनराम में सालाना औसत बारिश 11,871 मिलीमीटर होती है। गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में भी सबसे ज्यादा नम जगह के तौर पर इसी शहर का नाम दर्ज है। यहाँ की बारिश के आगे छतरियां और रेनकोट भी फीके पड़ जाते हैं। यहाँ घरों में नमी रहती है, जिसके कारण लोग कपड़े सुखाने के लिए रूम हीटर का उपयोग करते हैं। इतनी समस्याओं के बाद भी बरसात में मासिनराम का प्राकृतिक सौंदर्य अलौकिक हो उठता है। कैंपिंग और ट्रैकिंग के शौकीन पर्यटक हर साल यहाँ आते हैं।